गत लघुचाप वर्षा रे बेहाल होती पुरी जिले में एवं प्रायतः गो ब्लॉक कथा जी आम कह गो ब्लॉक प्राय 35 रु अधिक गाँ जलबंदी अवस्था रही दीर्घ 4 दिन बीती जाते जहाँकि जलस्तर किछि मात्रा कमी किंतु वर्तमान स्थिति खूब गंभीर रही कहीं जो कच्चा घर गुड़िक रही से गुड़िक भांगी गलानी एवं चुली पानी सुखिनी जहाँ नहीं रांधि खाइबा से गोटे काठिकर पाठ होलानी ना राति शोई पार्टी ना दिन बेला रांधिकी खाई पार्टी सीधा सड़क आम किसी महिला अच्छा प्रतिक्रिया ना केमती दैनंदिन जीवन केमती काटुचे आम देखुचे घर सब भुशुड़ी पड़ला केमती कौन रोचे कौन करूँ आम तो पिला छुआ समझी धरिकी पड़ी ये अच्छु 25 घर खाया ना पीया ना कौन सी रंधा खाद्य भी आमको साहाय्य ना सरकार तरफ भी कि कहीं गोटे आमको साहाय्य करूना सरपंच भी दिने देखा ना आम ये असुविधार पड़लु कि वार्ड मेंबर ना कि नोमिनी ना कहीं गोटे ना एमती आम जीवन काटुचु खाया ना पीया ना चुली पानी पशि जाए जंतु जुंता सब घर केमती कौन आप देखुला घरटा संपूर्ण भुशुड़ी पड़े साप तो घर पशिकी साप गोदी सब पशिकी घर बहुत आम शोई पारुनु खाई पारुनु किसी करूँ बहु असुविधा अच्छु घर ना चाल घर माटी घर सब भांगी गला घुषुड़ी गला कौन कर सब घर भुशुड़ी पड़ला रही बास ना केमती कष्ट अनुभव कर देखु घर भुशुड़ी पड़ी बहुत कष्ट हो कौन कर तो गोरु गाई रखी छाड़ी कुआड़े जाई होनी चाष जमी धोई आई सब बुड़ी अच्छी किसी देखा निहाती पक्षे आउ जड़े आम प्रतिक्रिया ना केमती दैनंदिन जीवन यापन केमती आप अतिबाहित कर दैनंदिन कौन करूँ शुखिला खाद्य जो जमी घर जहाँ जमी खाऊँ कौन करूँ आ किए कौन दबार अच्छी कहीं ना तापर हूँ जमी लक्ष लक्ष टका जो भाग फाग करूँ गरीब लोक चाष बास खर्च करूँ सी सब धान चाउल भी गला रोड मेन गाँव को नहीं केते दिन रंधा खाद्य आप खाई ना 3 दिन 4 दिन आनी खाइनु रंधा खाद्य खाई ना प्रशासनिक बाबू माने आसिलेनी ना कहीं आसी ना ये पानी बर्तमान कमुची ना बढ़ुची बढ़ुची पछे कमुनी पुणी आउ थे जति वर्षा आसीबो आउ थरे वर्षा आसिले हम जीवन शोचनीय आ कोन निहाती पक्षे आम आलोचना करथिले जेबल भाव रे जो गो ब्लॉक रो बिरतुंग पंचायत आम अच्छु प्रायतः ये जो 25 घर अच्छा से अवस्था खूब दयनीय रही ये स्थिति जी देख सी ही गोटे जापर जे मैंने केते कष्टर सहित एने कालातीपात कर कहीं देखु घर बर्तमान भुशुड़ा आरंभ कलानी कहीं जलस्तर कमिवा पर जो पानीर स्तर कमिवा पर घर भुशुड़ा आरंभ कर कहीं एगुड़ा सब कच्चा घर रही सीधा सड़क आउ जड़े महिला अच्छे आम तर प्रतिक्रिया नेबा आमा केमती कौन घर घरे चुली रे पानी रही सेपटे जालेनी जहाँ रखी ओदा हो गला केमती कौन दैनंदिन जीवन काटुंट आप रोसे बास ना कि ना शुखिला खाद्य खाऊँ चुली पानी जाल ओदा घसी ओदा नड़ा ओदा जा रोड रे साढ़े अच्छु आउ चूड़ा जलखिया कहीं किसी आनी दौना आमती अच्छु छटपट हो घरे साप पाऊँगी आउ चुली ना कि ना गोदी साप पाऊँगी प्रशासनिक अधिकारी सरपंच वार्ड मेंबर एमाने आसी पहुँचले कई सार कई आस वीडियो आसी पहुँचले कई ना आसी पहुँच ना 4 दिन है 4 दिन है पानी है दिन कई ना वार्ड मेंबर ना सरपंच ना कई ना खाली आरे खाली आसी देखिकी जाइए खाली पानी निहाती पक्षे सबुठ बड़ कथा रहा कहीं देखु पानी एवं कमिनी आ जो मैंने पानी भितर दैनंदिन जीवन से अतिबाहित कर बर्तमान जो चर्म रोग होगा आरंभ कला सी गोटे बड़ समस्या देखागला एम पाखे जो बन्या छाड़ा पर से जीवन गोटे विपन्न हो पड़ी तेबे आगु को आहुरी लघुचाप जदि हुए ताले एमानक स्थिति बेस दयनीय हम कहीं आम जहाँ आज स्थिति परखुले एवं जहाँ कि बिरतुंग पंचायत स्थिति परखुले विशेष भाव एमाने बर्तमान जो स्थिति रही एमानक पई निहाती स्वास्थ्य टीम आवश्यक पड़ती से आसिकी स्वास्थ्य जांच करने दरकार पड़ी एवं अन्यपटे कहवा प्रशासनिक अधिकारी मैंने आसिकी जो घर भांगी से अनुधान करने दरकार अच्छी सरकार अनेक योजना रही कि भाव में हिताधिकारी मैंने पाइबे तापर बेस गुरुत्व देवा दरकार पड़ी वर्तमान स्थिति सरकार हाथ एमानक पई सहायतार हाथ बढ़ा दरकार अच्छी कहीं देखो आउ थे पुणी जदि वर्षा लघुचाप आसो ताल हुए तो एने रही मुंड गुंजा जगह रही कहीं चाल घर भुशुड़ा आरंभ कला
जो विद्यालय रही से विद्यालय में गाई गोरु को रखा से दाना ना गाई गोरु दाना ना सी गोटे बड़ समस्या रही बोझ उपर ललिता बिड़ा भली एभली भाव में बोझ उपर गोटे पर गोटे मुंड उपर बोझ आसूँ जहाँ नहीं समस्ते म्रियमाण हो पड़े और प्रशासनिक अधिकारी जहाँ से उत्तेजना आरंभ कले कहीं कहीं आज पर्यंत दीर्घ 4 दिन 5 दिन बीती कई घटनास्थल पहुँचुना जहाँ नहीं ये जो लोक मैंने उत्तेजना देखा मिललानी तेबे आम आज जहाँ स्थिति परखुले एवं प्रशासनिक अधिकारी मैंने घटनास्थल पहुँचवा दरकार एम सहायतार हाथ बढ़ाया दरकार एमकर जहाँ क्षति होती भरण कर कि चाप्रे नजर देवा दरकार और आगु को वर्षा जे से पॉलिथिन टे देवा दरकार अच्छी कहीं चाल भांगी गला पॉलिथिन टे दरकार अच्छी और चाष जमी उपर जो क्षति होती गोटे अनुधान कर दरकार सर्वे करवा दरकार अच्छे तेज जहाँ ना कहीं आम एतिक अनुरोध करिया प्रशासनिक अधिकारी को आसी घटनास्थल पहुँचतु और स्थिति को अनुधान करतु।